ये ब्लूटूथ स्पीकर है, ठीक है। तो इसमें चार्जिंग प्रॉब्लम है, चार्ज नहीं हो रहा है। देख सकते हैं ये DC 5 वोल्ट चार्जर इसमें लगता है। तो ये सॉकेट टूट गया है। तो इसको ओपन करते हैं। सबसे पहले ओपन कहाँ से होता है, इधर से कोई होता है, कभी इधर से भी होता है। तो ये पीछे से ही होगा, देख सकते हैं ये। तो इसको ओपन करते हैं। यहाँ पर स्क्रू दिया होगा इसके नीचे में, ठीक है। देखते हैं स्क्रू कहाँ है। इसको उखाड़ के फेंक देना होगा, नहीं तो कहीं ना कहीं यहाँ पर है एक ठो, ठीक है। एक पीस मिल गया स्पीकर। तो इसका इधर में दिया होगा एक पीस। तो ये ओपन करते हैं, देखते हैं। ठीक है, ये खुल चुका है, देख सकते हैं। और यहाँ पर इसका PCB है, ठीक है। ये देखिए टूटा हुआ सॉकेट है। तो ये सब निकल चुका है इस तरह से था, ठीक है। ये इसका सॉकेट था जो टूट चुका है। यहाँ पर कनेक्ट रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये था, यहाँ पर देख सकते हैं इसका प्रिंट टूट चुका है, ठीक है। ये इस तरह से था यहाँ पर। तो इसमें नहीं लगेगा ये, क्योंकि प्रिंट टूट चुका है। इसको लगाने के बाद ये फिर टूट जाएगा यहाँ पर। तो एक अलग से हम लेंगे यहाँ पर, जो इस टाइप का होगा। आपको एक में वायर दिया रहेगा और इसमें वायर नहीं दिया हुआ है, तो हम वायर वालों को लगाएंगे, ठीक है। तो कहीं पर इसको हल्का सा होल करके लगाना होगा, इसको इसमें फिट करना होगा और यहाँ पर ले आके कनेक्शन करना होगा। देख सकते हैं ये, ठीक है। माइनस प्लस देख के इसका। तो इसको ओपन करते हैं और ये इस तरह से बैठेगा। तो मेरा यहाँ पर है चार्जिंग सॉकेट, इसका अगल बगल ही यहाँ पर नीचे में ही दे देते हैं, सही रहेगा। तो इसको ओपन करना होगा। ये निकल चुका है, देख सकते हैं। तो यहाँ पर इस तरह से बैठ रहा है मेरा। देखना होगा, कहीं इधर उधर छेदा हो गया तो फिर दिक्कत हो जाएगा, ठीक है। बैठना चाहिए इसको। तो इसको देख के ही आपको करना होगा। तो यहाँ पर हो गया, यहाँ पर चार्जिंग है। इसका अगल बगल कहीं पर, यहीं पर, ठीक है। देखना होगा कि नीचे में कुछ इसका टच ना करे। तो यहाँ पर खाली है, इस जगह पर, इस एरिया में हम छेद कर सकते हैं यहाँ पर। और शोल्डर की मदद से यहाँ पर हम करते हैं, ठीक है। और इसको देखते हैं। तो ये यहाँ पर हम कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये हो चुका है, ठीक है। और इसमें ये नहीं जा रहा है, और करना होगा हल्का सा, ठीक है। अब इसको चल देना चाहिए ये, ठीक है। तो ये बैठ चुका है और इसको हम अब कनेक्शन करेंगे। देख सकते हैं अंदर में
हल्का हल्का इसको फ्रेश कर देते हैं ताकि ये निकले नहीं इसमें से। ठीक है, ये हो चुका है और इसके बाद सोल्डिंग बचा हुआ है। तो यहाँ पर यहाँ से वायर निकाल लेते हैं। ठीक है, इन वायरों को निकाल के फिर से यहाँ बैठा देते हैं जैसे पहले बैठा हुआ था। तो ये इधर में था और यहाँ पर आपका चार्जिंग कनेक्शन करना है। तो ये इस तरह से बैठेगा। ठीक है, ये सही है। अब इसमें कनेक्शन हमको करना है। तो कनेक्शन कैसे होगा? वायर तो सही है और इसमें हम हल्का सा सोल्डिंग वायर लगाते हैं, पेस्ट लगाते हैं सबसे पहले, और इसको रंगा के साथ यहाँ सोल्डिंग करना होगा। तो हल्का सा रंगा भी ले लेते हैं। और इसका कनेक्शन कहाँ पर होगा? देखिए, ये आपका डायोड है। डायोड यहाँ से आ रहा है, यहाँ से, तो इसमें प्लस जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आपका प्लस जाएगा। तो ये लाइन है प्लस का। तो ये एक पॉइंट बना हुआ है, ये माइनस का है यहाँ पर। ठीक है, तो माइनस हम यहाँ दे देते हैं, प्लस इसमें देंगे। ठीक है, इसमें डायोड जा रहेगा, वहाँ प्लस जाएगा। ठीक है, तो डायोड का कनेक्शन करते हैं। तो प्लस का कनेक्शन करते हैं सबसे पहले। यहाँ हल्का सा आपको स्क्रू ड्राइवर की मदद से इन पॉइंटों को ठीक है, यहाँ पर देखिए, यहाँ प्लस जाएगा यहाँ पर। ठीक है, और यहाँ माइनस जाएगा। तो यहाँ पे भी दे सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर ठीक है, तो यहाँ पर ये डायोड दिया हुआ है, डायोड में प्लस जाएगा, पॉजिटिव है, यहाँ पर नेगेटिव जाएगा। ठीक है, यहाँ पर तो पॉजिटिव को हम जोड़ते हैं सबसे पहले।
ठीक है, तो ये नेगेटिव है, नेगेटिव को जोड़ देते हैं यहाँ पर। ठीक है, तो यहाँ प्लस जाएगा। ठीक है, ये प्लस हो गया और नहीं, ये माइनस हो गया, सॉरी। और यहाँ पर आपका प्लस जाएगा। वायर बड़ा रहता है तो डायोड में जोड़ा जाता है यहाँ पर। ठीक है, लेकिन वायर छोटा होने की वजह से दिक्कत है। ठीक है, ये हो चुका है कनेक्शन। तो इसको हम सीधा करते हैं और इसको फिट करते हैं। ठीक है, ये हो चुका है। तो हम इसको ऊपर से इसका कैप लगा देते हैं। कुछ इस तरह से ये होगा कैप इसका, और ये हो चुका है। ठीक है, ये सही है, फिट हो चुका है। तो इसको हम स्क्रू को टाइट कर लेते हैं। ठीक है, और ये दूसरा है आपका स्क्रू, तो ये भी हो चुका है। ठीक है, अब हम इसको चार्जर से 5 वोल्ट दे के देख रहे हैं कि कनेक्शन सही है कि नहीं, ये ऑन हो रहा है कि नहीं। ठीक है, तो ये देख सकते हैं इसमें इंडिकेटर जल रहा है इसका रेड। ठीक है, तो ये ऑन हो चुका है। अब देख सकते हैं इसको ऑन करके। To MC Music World. The Bluetooth device is ready to pair. देख सकते हैं, तो ये चार्ज होने लगा है। तो आप इसी तरह